top three, I would like to invite on stage the producers of this song, Mr. Abhishek, Mr. Ayush, and Mr. Shivaju. Please come on stage, ladies and gentlemen. Round of applause for the producers of this song, जिनके बिना ये गाना पॉसिबल नहीं था. एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारे प्रोड्यूसर्स का. And now I'd like to call on stage the cast members who are featuring in this video. They all are looking lovely, so glamorous. And please come on stage, Mr. Anirudh, Runad, Rishabh, and Ashfa. Can we have a big round of applause for all of them? Please, let's spread out. Let's spread out. And now I'd like to call on stage the creative director of the song, Mrs. Sonia Malhotra Soy. Please come on stage. Please give a big round of applause for Sonia. And last but not the least, the man jinka naam hum har Zee Music News film mein dekhte hain bade parde par, the man representing Zee Music Company, Mr. Kirti Rai. Ek baar zordaar taaliyan Kirti bhai ke liye. He's been a brother to me. जब मैं बॉम्बे आया था तो उन्हीं की गाइडेंस से मैंने अपना एक शो शुरू किया था. सो ही इज माय गो टू गुरु. आई ऑलवेज सीक एडवाइस फ्रॉम हिम. सो ओके, गाने का टाइटल है तुम कहो तो. सो आई वुड लाइक टू आस्क दिनेश फर्स्ट के रियल लाइफ में अगर आपकी धर्मपत्नी आपसे कुछ कहती है तो आप मानते हैं या नहीं मानते हैं? अरे मैं क्या, हर किसी को मानना पड़ेगा. डेफिनेटली मानता हूं. अगर जिंदा रहना है तो सबको अपनी बीवी और अपनी गर्लफ्रेंड की बात माननी पड़ेगी, राइट? ओके, लेट मी आस्क यू, व्हाट इज एनी वन थिंग दैट योर बॉयफ्रेंड टेल्स यू? एक ऐसी चीज जो आपका बॉयफ्रेंड आपसे कहे जो कि आप मानेंगी. ओके, और ऐसी चीज जो तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हें बोले और तुम नहीं मानोगे. अरे फ्यूचर गर्लफ्रेंड कुछ भी करोगे. अरे वाह, लड़का मना नहीं करेगा. Wonderful. All right guys, so without any further delay, let's have a look at the wonderful song, Tum Kaho To. Thank you.
का यूएसपी नजर आया जो आपने हमें बड़े सारे काम करके दिए? यू हैव बीन पार्ट यू आर पार्ट नो व्हाट डू यू लाइक अबाउट द एल्बम एसेंस? I think it was a very pretty scenic album. मैंने आज सुबह देखी and Dinesh ji is very close to me. I think मेरा जो पहली movie थी वो उन्होंने मुझे cast किया था and now he's a director. उनका first venture है. So I think I am very happy to see him grow like this. And उन्होंने इतनी सारी casting की और इतने सारे लोगों को chances दिया. So I am really glad for both the actors. They have done so well. Mrunal is my favorite. I love her smile and she was great in the album. So all the best for the whole team. So being a casting director, director ke taur pe kya kehna chahenge, kaisa unka direction skills laga ya jo unhone direct kiya, kitna simplicity nazar aaya production? That's what I said ki wo simple aur elegant tha. So I think it is amazing kyunki unko as a casting director itne saal ho gaye. So I think direction mein unhe koi problem nahi hui hogi because it looked really smooth and it was an amazing treat to watch. Talking about your profession, you are working on some projects or looking for? Yeah, as you all know that mera last project Udaan tha on Colors aur ab main YouTube channel you know my sister and I we've started with Sharma Sisters which is growing really well. So abhi filhal us pe focus kar rahe hain and hopefully some nice projects coming in. Thank you so much. Something about you know new album tum kahon ko dekha aapne ye album aur kya kehna chahenge sir? Hi guys, myself Vashika Bhatia and tum kahon to के बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ कि मैंने गाना नहीं देखा. मैं इस मामले में बहुत बुरी हूँ कि मैं लेट हो जाती हूँ देखने में, बट मेरे चारों दोस्त हैं उसमें. सो आई एम वेरी एक्साइटेड एंड बस जब देखूँगी तो आई एम श्योर आई लेट एवरी वन नो दैट हाउ लाइक हाउ डिड आई लाइक इट. सो या कंग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ देम. हाँ जी, मैंने देखी नहीं वीडियो तो डायरेक्शन पार्ट में बोल ही नहीं सकती. अच्छा ये बताइए कि जो यहाँ का माहौल है क्या है? हाँ, मैं यहाँ पे आई गेस थर्ड या फोर्थ टाइम आ रही हूँ. मुझे यहाँ का वाइब बहुत पसंद है एंड ऑब्वियसली व्हेन यू मीट योर फ्रेंड्स आल्सो तो उससे और ज़्यादा ही वाइब अच्छा हो जाता है. तो इसमें बहुत एक्साइटेड थी आने के लिए. मेरा प्लान नहीं था बट स्टिल मन किया तो इसलिए कहा चलो चलते हैं, फ्रेंड्स का सॉन्ग लॉन्च है तो लेट्स गो. हाँ, मेरा प्रोजेक्ट अभी एक हफ्ते में होने वाला है तो जैसे ही वो होता है और उसकी कंफर्मेशन देने के लिए मुझे अलाउ करेंगे तो आई श्योरली गिव इट टू यू गाइस. बिग बॉस मैं अभी लास्ट एक डेढ़ हफ्ते से फॉलो कर रही हूँ. मैं स्टार्ट में नहीं देखी, मैंने इस सीज़न पूरा नहीं देखा. अभी लास्ट का एक महीना बचा है, मैं चाहती हूँ कि वो मैं पूरा देखूँ और मैं देख रही हूँ. एंड मुझे बहुत दुख हो रहा है कि मैं अभी मिस कर रही हूँ अपना बिग बॉस जो चालू होने वाला है 6 मिनट में. तो बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है क्योंकि ऑब्वियसली लास्ट फ्यू मंथ्स में तो इंटरेस्टिंग हो ही जाता है और बिग बॉस आई एम जस्ट लविंग इट. यार मेरी फेवरेट शहनाज है सना. काफ़ी हम दोनों की सिमिलैरिटीज़ है कि हम लोग को अटेंशन बहुत चाहिए. नॉट एग्जैक्टली आई एम लाइक हर, काफ़ी चीज़ें हैं जो मैं नहीं कहूँगी कि मैं मैच करती हूँ उनसे, बट हाँ अटेंशन के मामले में आई एम लाइक सना. सो आई लाइक हर. सो व्हाट्स अप एवरीबॉडी, दैट्स योर बॉय आमिर सिद्दीकी लाइव ऑल द वे फ्रॉम मुंबई. एंड ये एल्बम के बारे में बोलूँगा जिसके अंदर अनिरुद्ध और मृणाल और नो फिल्टर के मेरे फ्रेंड्स हैं. तो एल्बम बहुत प्यारा है और जिसने भी शूट किया है बहुत अच्छा कंसेप्ट और आइडिया से शूट किया तो मेरे को बहुत अच्छा लगा. मेरे को एक्चुअली ना हमेशा से अनिरुद्ध और मृणाल को साथ में देखने का था कि ऐसे कोई सॉन्ग में अगर वो रहेंगे तो कैसे दिखेंगे. तो वो मेरे को देखने को मिला तो केमिस्ट्री द परफेक्ट केमिस्ट्री वो मेरे को अच्छा लगा उसके अंदर. एक्चुअली दिस इज माई सेकेंड टाइम, सेकेंड लॉन्च पे आ रहा हूँ मैं यहाँ पे. तो एम्बियंस बहुत अच्छा है और स्पेशली यहाँ का सर्विस और फूड बहुत अच्छा है. या राइट नाउ वी आर फ्लाइंग फॉर दुबई थोड़े दिन में फॉर अ एल्बम शूट. सो वो कुछ दिन में फेब मिड में आ जाएगा तो मैं वो इंशाल्लाह बताऊंगा आप लोग को. एंड बाकी तो चल रहा है काम, कंटेंट एंड ऑल ये सब. तो क्या इंस्पायर्ड किया आपको इसका पार्टनर का और दिनेश जी के बारे में जो डायरेक्ट किया?
सर नितेश शर्मा. तो ये गाना दिनेश जी मेरे पास लेके आए थे 3 से 4 महीने पहले. मतलब मैंने गाना सुना एंड आई वाज लाइक कि आई हैव टू डू दिस. मतलब गाना सुनते ही मुझे इतना मतलब गाने से प्यार हो गया था. तो बस वहाँ से चालू हुई हमारी जर्नी और धीरे धीरे कास्ट जुड़ती रही और धीरे धीरे हमने ये परिवार बना के गाना बना दिया. हाई, माय नेम इज़ मृणाल पांचाल एंड फर्स्ट ऑफ ऑल ये लेके आया था गाना मेरे पास. कहता कि ये बहुत ही अच्छा गाना है तो सुन ले. ठीक है, तो मैंने सुना एंड फिर मैं तब कोऑर्डिनेट कर रही थी दिनेश सर से एंड मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा था क्योंकि बहुत रोमांटिक एंड प्लस इसका फर्स्ट डेब्यू था तो मुझे कंट्रीब्यूट करना था कि हाँ मुझे इसके साथ था तो एंड सब थे तो फिर मुझे बहुत ही खुशी हुई वो चीज़ के लिए. हाय, माय नेम इज़ आशदीप उफ अर्श फैम. दिनेश जी मेरे पास गाना लेके 2 दिन पहले, कहते गुंडा बनना तूने. मैं कहा हीरो कौन है, कहते अपना ही है. सो मैं कहा चलो फर्स्ट गाना है सो मज़ा आएगा चाहे करेक्टर कोई भी हो. सो मज़ा आया बहुत. ओके, सो माय नेम इज ऋषभ चावला और दिनेश जी मेरे पास 1 दिन पहले आए. 2 दिन पहले मेरे पास 1 दिन पहले आए और जब मेरे को कास्ट पता लगी कि हम तीनों ही हैं मेरे तीनों दोस्त तो मैंने कहा व्हाई नॉट. मेरा पहला डेब्यू मेरे तीनों दोस्तों के साथ तो उससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता. दिस वाज द बेस्ट पार्ट कि हम सब इकट्ठे थे तो कंफर्टेबल, हम सब इतने कंफर्टेबल थे तो वो एक्टिंग बहुत नेचुरल थी एंड शो टाइम भी बहुत मजा आया. एक्चुअली बहुत फन लग रहा था कि हम सारे चारों साथ थे तो बेस्ट था वो. तो ट्रेंडिंग भी हो रहा है तो क्या करेंगे. हाँ, ट्रेंडिंग तो सब फैंस को बहुत सारा प्यार और बहुत सारा लाइक लव कि इनकी वजह से है जो भी आज हो रहा है. तो कीप सपोर्टिंग अस. अभी 22 पे है, धीरे नंबर 1 पे भी आएगा. और प्यार और प्यार और त्रिपाठी त्रिपाठी जी और दीपाली जी ने भी गाना बहुत अच्छा गाया. त्रिपाठी जी बेस्ट सिंगर, मतलब बेस्ट सिंगर. ये गाना ऑनेस्टली कई लोगों के पास गया बट सबने मना किया कि इस सिंगर से बेटर हम गाना गा ही नहीं सकते. सो इट वाज लाइक रियली बिग ऑफ अ डील फॉर हिम टू कि इस गाने को प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर रहे हो. सो दिनेश जी ने भी बहुत नो कायरो हम पहले भी आ चुके हैं तो कायरो इज वन ऑफ द बेस्ट प्लेस, वन ऑफ माय फेवरेट प्लेस इन मुंबई. यहां का फूड, म्यूजिक, एवरीथिंग इज सो द एक्सपीरियंस अच्छा अच्छा नाइस आई लाइक इट. क्या खास बात नजर आ रही है यहां पे स्पेस? फूड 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 इज रियली गुड. कायरो का फूड इज रियली गुड. व्हाट इज वाइब्स? कितने अच्छे वाइब्स. एग्जैक्टली वाइब्स वाइब्स मैटर करते हैं. अच्छा और क्या चल रहा है, क्या करने वाले हो? सो सी नथिंग इज़ प्लान्ड फॉर मी एटलीस्ट. मैंने ये भी प्लान नहीं किया था कि मैं इस इंडस्ट्री में आऊँगा, कोई गाना करूँगा कुछ. सो धीरे धीरे ऑडियंस जुड़ रही है, धीरे धीरे आई एम गेटिंग टू नो मैनी पीपल्स, मैनी फेमस पर्सनैलिटीज. सो अरे सोई जी सो बेसिकली हाई, माई नेम इज़ ओएल आनंद एंड एक्चुअली माई रोल वॉज विलेन का दोस्त. तो या इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस, समथिंग न्यू एंड प्लस ऊपर से थोड़ा यू नो लाइक मतलब मज़ा आया. और मतलब ऑब्वियसली दिनेश सर इज़ अ वेरी बिग नेम एंड उनके साथ काम करके लाइक इट वॉज माई फर्स्ट टाइम एंड ऑब्वियसली इट वॉज अ रियली गुड एक्सपीरियंस. एंड देन द कास्ट वॉज अमेजिंग. अर्श एंड यू नो अर्श, अनिरुद्ध, ऋषभ, मृणाल, एवरीवन. सो या इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस. हाय, माई नेम इज़ सोनाक्षी एंड आई वॉज द लीड्स बेस्ट फ्रेंड, फीमेल लीड्स बेस्ट फ्रेंड. एंड आई जस्ट वॉन्ट टू थैंक दिनेश जी. एवरीवन नोज कि उनका एक बहुत बड़ा नाम है एंड दिस वॉज माई फर्स्ट प्रोजेक्ट विद दिनेश जी एंड आई जस्ट लव्ड इट. द कास्ट एंड क्रू मेम्बर्स, एवरीवन वॉज अमेजिंग. द मेन थिंग विच आई वॉन्ट टू से अबाउट दिनेश जी इज ही इज सच अ हार्ड वर्कर एंड प्लस जो एनर्जी वो रखते हैं ना सेट पर भी सेम वही एनर्जी रहती है, ऑफ स्क्रीन भी वही एनर्जी रहती है. तो आई जस्ट लव द वे ही यूज टू वर्क. And thank you to all of you for coming over here. Yeah, thank you so much everyone. Cairo pehli baar aana hua hai and I just love the this place. The ambiance is very good. The food is very good. Highly recommend it. For sure. Aur professional life mein kya chal raha hai? Professional life mein would you like to answer? Of course. Professional life mein
इट्स लाइक काइंड ऑफ वर्किंग, अभी चल रहा है बहुत कुछ, होप टू लाइक आगे कोई खुशखबरी देंगे फॉर श्योर, चल रहा है एक दो, सो लेट्स जस्ट होप कि जल्दी कुछ खुशखबरी मिले. Given audition for the screen test of the second lead for a serial, मैं अभी reveal नहीं करूँगी. तो hope so, जो भी होगा soon आप लोगों को पता चलेगा. So thank you. Thank you so much. Thank you everyone. Thank you. Hi, my name is Riva Arora. I'm an actress. So many films like Maw, Uri, Haseena Parker, and Best Friends Hollywood film. It's about to release, and three more films about to release, and I'm going to do three more projects soon. Do you know Dinesh Roy, who is the director of the album? Dinesh ji? Yes. क्या कहना चाहेंगे बारे में? He has directed the album. Yeah, he's really nice, and he only called me here because he's a known person, and I'm soon going to do his friend's film. What about this place, Nairo? What about entrance? Any other area? Huh? First time you're coming over here? Yes, I'm first time coming here. Like. So all the ambiances. बहुत अच्छा लग रहा है अभी तक. So आगे देखते हैं क्या होता है. देखिए पहली बात तो इनका ये डायरेक्टोरियल डेब्यू है. ये बहुत ही जाने माने कास्टिंग डायरेक्टर रहे हैं बॉलीवुड के, पंजाबी इंडस्ट्री के. उन्होंने बहुत सारे लोगों को लॉन्च किया है और इनका पहला गाना है, तो पहले तो इनको बहुत बहुत बधाई. और गाना मैंने देखा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग गाना है. बहुत एक गाने में स्टोरी भी है, और वो गाना जिसके अंदर स्टोरी होती है वो सबसे ज़्यादा एक विजुअल डिलाइट होती है हम सब के लिए. कि गाना सुनना तो अच्छा लगता ही है, पर उसका वीडियो देख के जो मज़ा आ जाए, सो आई थिंक दैट्स अ ग्रेट म्यूजिक वीडियो एट द एंड ऑफ द डे. सो जो कॉन्सेप्ट है बहुत प्यारा लगा मुझे. आई थिंक इट्स रेलिवेंट आज के टाइम पे यंगस्टर्स के साथ, और बड़ी क्यूट सी लव स्टोरी लगी, और आई होप सब लोग उसको पसंद करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा. और यहाँ का जो माहौल इस पहली बार आ रहे हैं, पहले भी आ चुके हैं आप? मैं यहाँ पहली बार आया हूँ, बहुत अच्छा माहौल लगा, और बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेस है, बहुत अच्छा डेकोरेशन है, बहुत अच्छा एम्बियंस है. तो आई होप यू ऑल हैव अ गुड इवनिंग टुडे. गाना मेरे पास में आया था, आई हर्ड द सॉन्ग, मेरे को गाने में एक फील दिखी, देन वी बिल्ट अप अ कंसेप्ट. हमने कोशिश की हम जस्टिफाई करें उसके साथ में, लोकेशन देखी हमने, एक्टर्स अच्छे लिए, हमने मेहनत से गाना बनाया, एंड फाइनली गाना इस वक्त 21 नंबर पे है, ट्रेंडिंग पे है. अभी कल तक मालूम चलेगा गाना कहाँ पहुँचता है, बट हाँ आई एम रियली हैप्पी, बहुत खुशी हो रही है, पहला गाना है, एंड रियली एक्साइटेड एंड रियली हैप्पी. तो क्या कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील कर रहे हैं, या क्या महसूस हो रहा है कास्टिंग डायरेक्टर से डायरेक्टर बनना कितना अच्छा अचीवमेंट नज़र आ रहा है? ऑल टू गेट इट डिफरेंट. कास्टिंग डायरेक्टर के आगे से कास्टिंग हट गया, अब डायरेक्टर बन गया. या आई एम वेरी हैप्पी एंड डिफरेंट है. कास्टिंग मीन्स बस ये देखना कि एक्टर कौन इसमें फिट बैठ सकता है. डायरेक्शन में बहुत सारी चीज़ें जो आपको देखनी पड़ती हैं, एंड मेरे मुताबिक डायरेक्टर तो वो भी है जो ये भी देखे कि गाना कहाँ तक पहुँचेगा, उसकी मार्केटिंग कहाँ तक, क्या चीज़ें सही हो रही हैं, दैट इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ डायरेक्शन जो कास्टिंग में नहीं था. जी जी जी, मैं बहुत सारे गाने अभी कर रहा हूँ, और कुछ तो चीज़ें जो बतानी है. अभी एक गाना हम इनके साथ भी कर रहे हैं, म्यूज़िक वीडियो जो हम बाहर जा रहे हैं, और इसकी अनाउंसमेंट जल्दी होगी, एंड उसके बारे में प्लान कर रहे हैं एक मूवी, दैट देखते हैं मई और जून में. या मैं कायरो में पहले भी आ चुका हूँ, इसकी लॉन्च टीम है तब भी यहाँ पे था, और बड़ी अच्छी जगह है, स्पेशियस है, अलीट है, एम्बियंस बहुत अच्छी है इसकी, खाना बहुत अच्छा है इनका. आई हैव टेस्टेड द फूड, ओवरऑल पैकेज वेरी गुड, वेरी गुड. थैंक यू. हाय एवरीवन, माय नेम इज़ यश, एंड इस एल्बम से मैं इनके थ्रू जुड़ा हूँ, एंड आई होप कि हम लोग आगे और ज़्यादा काम. ये हमारे सिंगर हैं, हमारे ये गाना गाने आए हैं यहाँ पे. ये आप फर्स्ट टाइम आई मुंबई, पहली बार आई हो ना? ये फर्स्ट टाइम मुंबई आए हैं और हम एक गाना रिकॉर्ड कर रहे हैं. हम एक वो चलेंगे एक एल्बम क्या करेंगे.
राइट मैं अभिषेक अर्चना श्रीवास्तव और भाई के मोहब्बत से इस गाने का प्रोड्यूसर हूँ और अच्छा मौका मिला कुछ अच्छा सब्जेक्ट दिया भाई ने मैंने प्रोड्यूस किया और बहुत अच्छा गाना बन गया आप लोग देख रहे हैं रिजल्ट आपके सामने और नेक्स्ट अभी चार पांच गाने हमारे लाइनअप है जल्दी हम फ्लोर पे आ रहे हैं। मोहम्मद अनवर हम अभिषेक के दोस्त हैं और हमारी शुभकामनाएँ हैं अभिषेक के साथ भाई जी आमिर चकिया ये हमारे दोस्त हैं उनके साथ ये सब लोग उत्तर प्रदेश से आए हैं स्पेशली यहाँ पे हमें ब्लेसिंग देने सपोर्ट करने और इनकी सपोर्ट शुरू से रही है ये सरकार वाली भाई है इनका अपना एक ब्रांड है सरकार क्रेडिट जिनका एक बेस्ट आता है मिस्टर एंड मिस यूपीआई और इनका लोगो हमारे गाने में भी है और ये हमारे गाने के स्पॉन्सर भी हैं और हमारे अगले गाने भी ये स्पॉन्सर करते हैं हेलो मेरा नाम शिवांशु मिश्रा है मैं बेसिकली इलाहाबाद से हूँ और दिनेश जी के साथ ही मेरा पहला प्रोजेक्ट था एज अ प्रोड्यूसर इसके साथ और भी आगे हम लोग प्रोजेक्ट हैं तो ये फर्स्ट प्रोजेक्ट था इस वजह से एक कह सकते हैं जो जुड़ाव रहा पहले प्रोजेक्ट से बहुत अब मैं बता दूं कि ये तीन लोग हैं प्रोड्यूसर तीनों यंग हैं ये अभिषेक भाई हैं आयुष भाई हैं बाहर होंगे ये शिवांशु भाई हैं ये तीनों ने मिलकर ये गाना प्रोड्यूस किया है और गाना 21 नंबर पर ट्रेंडिंग चल रहा है आज ही रिलीज हुआ है लगभग 6 लाख व्यूवर्स हो चुके हैं अभी 8 घंटे भी नहीं होपफुली बिफोर 3 जो है 1 मिलियन हो जाएगा आज जी म्यूजिक ने शायद 3 गाने जो है लॉन्च करे हैं उसमें से सबसे अच्छा रिस्पांस अपने गाने को जाता है ये सारा क्रेडिट जाता है इनको गाना इन्होंने चूज किया है हमने गाना दिखाया था भाई गाने का ऑडियो सुनाया था हमने कहा ये देखो ये गाना कैसा है कहते यही गाना बहुत अच्छा है और इनकी बात सही निकली और आज पब्लिक ने जिस तरीके से उसको व्यू दिए है सारे रिजल्ट आपके सामने ही है इट्स रियली गुड थैंक यू हेलो आई एम निधि उत्तम आई एम अ टेलीविजन एक्टर and he's my husband Mohit Pathak I'm a music composer and a songwriter so we both are from the music industry aur main acting karti hu ye gaate hain to definitely ek music album ke launch mein hamara hona lazmi tha aur ye bahut hi pyara music album direct kiya hai dinesh ji ne and humne pura video dekha hai kafi acha trend kar raha hai bahut sweet si cute si college very love cute, story very romance cute. dikhaya hai to I am definitely sure trending bhi hoga and people are loving it This is a nice club. Although we stay very close by, but हमने इसके बारे में सुना नहीं था बट अच्छी जगह It's a good place to party. It's really nice. सबसे ज़्यादा अच्छी बात है कि काफ़ी जगह है स्पेशियस तो आई थिंक वेरी नाइस फॉर पार्टीज इन सब लाइक दैट अ गुड ह्यूज कैपेसिटी फॉर सो मेनी पीपल काफ़ी भीड़ है यहाँ पर बट आप सफोकेट नहीं हो रहे जैसे जनरली पार्टीज में होते हैं सो इट्स क्वाइट स्पेशियस I've been doing a TV show for last 11 years that is ye rishta kya kehlata hai as nandini and abhi meri ek film release ho rahi hai thappad anubhav sinha ki film hai jo ki feb 26th ko release ho rahi hai 28th ko release ho rahi hai so I'm just crossing my fingers for it and tapsee pannu ke sath usme mera kirdar hai I'm a composer I'm a singer I'm a lyricist और अभी रिसेंटली आई डिड अ मूवी मोहित चौहान के साथ उन्होंने उसमें गाना था मेरा क्यों दिल मेरा जो काफ़ी हिट हुआ
and I'm coming with two movies. I'm composing for two movies. Thank you. I just love the album. It was awesome, and I think Star Cast is amazing. Everyone is so talented in this album, so it's lovely. दिनेश सर मेरे बहुत पुराने फ्रेंड हैं, मतलब पंजाब से ही हैं वो भी, तो उनका डेब्यू था तो बहुत अच्छा सॉन्ग है, फीचरिंग भी बहुत अच्छी हुई है, मतलब सॉन्ग भी अच्छा और वीडियो भी बहुत अच्छी है। नहीं, मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ, इट्स अ नाइस प्लेस, अच्छा है, नाइस है। सेम है, फर्स्ट टाइम है, अभी फर्स्ट टाइम एंड आई एम लविंग दिस प्लेस। आई एम न्यू टू मुंबई ना, दैट्स व्हाई। थैंक यू वास्तव। एंड दिनेश सर इज़ वेरी क्लोज टू मी, मैं बहुत साल से जानती हूँ उनको, 3-4 साल ऑलमोस्ट हो गए, एंड गाने तो बहुत अच्छे बने उनका, एज अ डायरेक्टर फर्स्ट सॉन्ग है उनका, मैंने मेरी कांग्रेचुलेशन टू हिम, बहुत अच्छे गाने बने, मेकिंग वीडियोस बहुत अच्छी बनी है, और बच्चों ने भी बहुत अच्छे काम किए, मृणाल बाकी सब बहुत अच्छे काम किए, अच्छा सॉन्ग है। नहीं, मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ आज, मैं पहले कभी नहीं आई। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे, काफ़ी स्पेसियस है यहाँ पे, काफ़ी स्पेस एंड पार्टीज़ के लिए तो बहुत अच्छी है। मैं सीरियल कर रही थी अभी, नेक्स्ट करने जा रही हूँ, अपकमिंग है ऑन द वे। थैंक यू, बाय बाय। बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा सॉन्ग है और काफ़ी अच्छा लगा मुझे, एंड और क्या, बस मृणाल है, उनको भी मैं जानती हूँ, अच्छी टिकटॉक स्टार है, दैट्स इट। ये काफ़ी अच्छी जगह है, मेरे को बहुत पसंद आई, आई थिंक मैं नेक्स्ट टाइम वापस आऊँगी, फर्स्ट टाइम ही यहाँ पे आई हूँ, सो दैट्स इट, थैंक यू सो मच फॉर दैट। हाय, माय नेम इज़ अनमोल। माय नेम इज़ अनमोल रॉड्रिगेज, और क्या बोल रहे हैं, मैंने एल्बम देखा, इट्स अ वेरी नाइस सॉन्ग, एंड आई लव मृणु और जो भी उनके साथ थे, उनका पूरा काम मुझे अच्छा लगा, एंड आई लव द डायरेक्शन, सो दिस सॉन्ग इज़ वेरी नाइस, एंड आई एम होपिंग कि लोगों को भी बहुत पसंद आए और लोग इस पे यू नो अच्छे से कंटेंट क्रिएट करें और ये गाना लोगों में फैले और लोगों को बहुत पसंद आए। थैंक यू सो मच। बहुत पोटेंशियल है गाने में, एंड द सॉन्ग इज़ रियली नाइस, बहुत कम टाइम में बहुत सारे व्यूज भी, इट्स वेरी टची सॉन्ग, या एंड द एक्टर्स आर आल्सो रियली नाइस, आई रियली लव द सॉन्ग, आई थिंक गाना ऑलरेडी रॉक कर रहा है, इट हैज ऑलरेडी गॉट 500k, इट्स ऑन ट्रेंडिंग, कांग्रेचुलेशंस टू दिनेश सोई फॉर हिज फर्स्ट डायरेक्शन, एंड इट्स ग्रेट, आल्सो टू द होल टीम, या थैंक यू। जो ये एल्बम है तुम कहो तो, टाइटल ही इट्स अ वेरी गुड टाइटल, तुम कहो तो बेसिकली दिनेश के साथ तो मेरा काफ़ी पुराना रिलेशन है, जब मैं 6-7 साल से मैं जानता हूँ, और दिस इज़ द फर्स्ट टाइम ही इज़ डायरेक्टिंग इट, एंड आई व्हेन आई सॉ द वीडियो आई वाज लाइक क्या बनाया है, मतलब ही वाज वेरी गुड, ही वाज आई थिंक ही हैज ऑल द पोटेंशियल टू बी अ गुड डायरेक्टर, ही नेल्ड इट इन दिस एल्बम। This is the first time I'm coming to Cairo, and I felt good, ambience is good, and I tried the food also, that was also good. My introduction, oh my god, I'm Donald Bish, I've done couple of shows, so ye kya introduction mein dalne wale hain hum log, oh my god, you should google it first, I think. Main sirf ye kehna chahti hu ki Dinesh Soni, jinhone ye music video banaya hai, मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, और अभी जैसे मैं एक्चुअली मुंबई आई थी, दैट टाइम ही कॉल्ड मी अप फॉर ऑडिशन, तो मैं उनको तब से वैसे जानती हूँ, जब वो कोऑर्डिनेशन मैन मतलब एक्टर्स को देखा करते थे कि कौन किस में फिट होगा, यू नो, सो मैं तब से जानती हूँ, अभी बहुत सारे म्यूज़िक वीडियोस वो बना चुके हैं ऑलरेडी, और ये जो है वो उनका फर्स्ट एज अ डेब्यू डायरेक्टर है, एंड आई हैव सीन द म्यूज़िक वीडियो, इट इज़ अमेजिंग, एंड कोई आपका जो दोस्त है वो ग्रो करता है, आगे बढ़ता है, तो ऑब्वियसली आपको बहुत अच्छा लगता ही है। थैंक यू।